हल्कू रे, कुछ काम कर लिया कर रे। सारा दिन फोन में लगा रहता है रे। हल्कू रे, अब उठेगा भी रे? जाता हूँ माँ, चिल्ला क्यों रही हो रे? अब मैं क्या काम करूँ रे? मुझे तो कोई काम नहीं आता रे। मैं बाजार से सब्जी ही ले आता हूँ रे। कैसे हो बचो रे? माँ जी, जल्दी सब्जी दो रे। ये लो हल्कू रे। देखो माँ रे, मैं सब्जी ले आया रे। वाह हल्कू रे, तू घर के काम करने लगा रे।